गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माई चैनल द अपशिफ्टर। और आज है 1 नवंबर, सुबह के 6:10 हो रहे हैं एंड संडे एज यूजुअल। तो समझ आ जाता है मैं रेडी किस चीज़ के लिए हूँ। राइड के लिए जा रहा हूँ ऑब्वियसली। ओ भाई राइड कर लो सब कुछ। ओके आई एम रेडी टू गो। चेक कर लो गोप्रो चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है गोप्रो। ओके बाइक में इस टाइम पे रत्ती भर भी पेट्रोल नहीं है, तो वो पहले डलवाना मेन है मेरा मोटिव। और आज की जो राइड है उसमें हमें ज्वाइन करने वाला है अंशुल अपनी RC 390 पे, जो पिछली राइड पे बिखरा था। फिर उसके साथ में आ रहा है रजत, वो भी अपनी RC 390 लेके आएगा, रेड बुल एडिशन। अभी आपको मिल जाएगा वो। तो चलिए सबसे मिलते हैं, आगे जाके कैचअप करते हैं, क्योंकि हम टाइम से थोड़ा सा स्केड्यूल लेट चल रहा है हमारा। तो पेट्रोल पंप पे आगे जाके जो है रजत मेरा वेट कर रहा है। उसके बाद अंशुल के घर जाएंगे, वहाँ से हम राइड को स्टार्ट करेंगे। चलिए चलते हैं। तो ये रहा, हम पहुँच गए हैं बंसल भवन की रेड लाइट पे सेक्टर 16 में, और रजत भी मिल गया है। और भाई क्या हाल चाल? फ्यूलिंग करवा ली तूने? पेट्रोल डलवा लिया? ठीक, मैं डलवा लेता एक बारी। भैया पावर का है? पावर और लेना। $200 का प्रीमियम चाहिए भैया। 200 का प्रीमियम डाल दो। 200? हाँ 200। तो गाइस बाइकें वगैरह सब रेडी है, वी ऑल सेट टू लीव। ठीक है, मेरी बाइक भी रेडी है, अपनी रेड बुल एडिशन RC 390 और अंशुल की RC 390। तो चलिए चलते हैं आगे। आगे आपको रास्ता कैप्चर करते हैं, जो भी है दिखाने को। चले अंशुल भाई, चले। ओके स्टार्ट द इंजन्स देन।
ये देख अंशुल, और ये देख भाई इसकी हैंडलिंग फिर भी नो डाउट बहुत प्यारी है। ये देख मैं कह रहा हूँ KTM का ग्रुप है पूरा। इधर लगाना उधर ना लगाया हुआ। इससे सही में बहुत लाउड है यार। भाई एक बात है, इसको पीछे बचाना जाता है। ये हमने हेलमेट लगा रखा है इसीलिए नहीं हो जा रही है। हो रहा थी। हाँ वीडियो बना देता हूँ। हाँ वही जाएंगे मेरे ख्याल से तो। सूरज दत्ता मसगरो। ये तो खुद तो लगा दी इसने, हम क्या लगाएंगे। अंदर ही लगाते हैं हम फिर और क्या। अरे गाड़ी का दरवाजा भी तो खोलेगा बंदा, वो बैठा हुआ अंदर। कोई नहीं रुक जा। हटानी पड़ेगी तो क्या करेंगे। हाँ सामने वाली को हटानी पड़ेगी तो क्या। हाँ वही तो, अंदर ले ले, अंदर लगा दे। मैं वगैरह लगानी भी क्यों है, अपना जब तक राइड कर रहा था करते रहते। एक काम करते हैं, वहाँ से आते हैं, वहाँ से ड्यूटी लेके वापस होने को। हाँ वही तो है ना। बस एक मिनट जा ही रही, यहाँ से घुमा के आएंगे अभी। हाँ चलो चलो। खराब पैच आने वाला रोड का जो कि आज है, एंड काफ़ी ट्रक है आज जो कि डेंजरस है। पीछे ही एक ट्रक जो था एकदम कोने में खड़ा हुआ था। लकीली हम में से कोई भी भगा नहीं रहा था या नींद नहीं मारने की कोशिश कर रहा था, नहीं तो क्योंकि हम यूजुअली लंबा टर्न लेते हैं ऐसे, और लंबे में वही ट्रक ही खड़ा हुआ था वहाँ पे। शोल्डर को साफ करने वाली बात है आरसी पे साइडलिंग करना ना। ओके भाई।
तो रजत जो है यहीं से हमारे को लीव कर रहा है, तो चीज़ को घर जल्दी पहुंचना होता है। लास्ट टाइम की तरह अगर आपको याद हो तो